किसान हर रोज पेड़ से अमरूद तोड़ता है। लेकिन एक दिन किसान को अमरूद के पेड़ में कुछ अजीब लगता है, ऐसे कोई उसके अमरूद चुरा रहा हो। तो किसान चोर को पकड़ने के लिए झोपड़ी में छिपकर नजर रखने लगता है। तो कबूतर हर दिन की तरह आज भी अमरूद चुराकर जाने लगती है। तो किसान कबूतर का पीछा करता है और कबूतर अपने घर आ जाती है और अमरूद को झोपड़ी में रख देती है। किसान समझ जाता है कि कबूतर मां बनने वाली है, इसलिए वह अपने बच्चों के लिए खाना इकट्ठा कर रही है।